तो गाइज ये है फायरलैब आरसी कार जो रेड कलर के अंदर है। इसके अलावा आपको 3-4 कलर और मिल जाएंगे इसके अंदर। इसको चलाने के लिए आपको 4 AA बैटरीज लगानी पड़ेंगी नीचे की तरफ, जो आपको रिचार्जेबल मिलती हैं। इसी के साथ में रिमोट कुछ ऐसे डिजाइन का मिल जाएगा। इसके राइट साइड में स्टीयरिंग के कंट्रोल्स दिए गए हैं जो आप वीडियो में देख सकते हैं, और लेफ्ट साइड में पावर के लिए इससे आप फॉरवर्ड और रिवर्स जा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर अच्छा खासा पावर मिल जाएगा। ड्रिफ्ट भी होती है सिंपल सरफेस के ऊपर। जो आगे के हेडलैम्प्स हैं उनके अंदर LED लाइट भी ऑन होती हैं जो काफी ब्राइट हैं। अगर आप इसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट करें, वहां पर आपको डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा।